Hello everybody, I'm Naveer Nikhar, the Vice President of Acid Survivor Sahas Foundation, and I would like to welcome all the media here present and thank you all for coming. I would like to brief you all on the upcoming event on March 8th, which is Women's Day. We have organized an event and Maharashtra Government Department of Social Justice and Special Assistant is organizing and sponsoring this event on behalf of our NGO. This event, we have taken 5 categories of handicapped people. Blind are there, acid victims, AIDS patients, cancer patients, and another transgenders. So 106 handicapped people will be present in the event, and they will be performing a it will be like a cultural event that day, and we would be glad if you can assist us in this and promote this event. And this event we are organizing specially to raise funds for our rehabilitation center which we have planned in Mumbai, because here there is no rehab center for handicapped and acid victims, and after surgeries they do not know where to go. Hotels, they don't give them accommodation. Owners, they don't give them accommodation after surgeries. So rehab center is a necessity for them, because doctor visits will be there till they recover and go back to their own districts and villages. So this is the main agenda for having this event on March 8th. And we need all your help and support for this noble cause. Right. Yeah, thank you. Also, जैसे हम पढ़ पा रहे कि talent category, तो क्या यहाँ पर awards पे distribute किए जाएंगे जो वहाँ पे perform कर रहे हैं और जो acid victims और दूसरे जो victims आ रहे हैं उनको? That we are yet to finalize it. We have not yet finalized that category yet. We'll let you know later. हम देख रहे हैं कि चीफ गेस्ट जो है ऑनरेबल सीएम महाराष्ट्र एकनाथ शिंदे जी होने वाले हैं, तो थोड़ा सा बताएं कि क्या आपने उनको अप्रोच किया है या फिर उनकी तरफ से क्या रिप्लाई है? यस, सोशल सिक्योरिटीज डिपार्टमेंट जो है वो डायरेक्टली अंडर द चीफ मिनिस्टर एंड सुमन भांगे सर, हु इज एक्चुअली हेल्पिंग अस अ लॉट एंड सपोर्टिंग दिस नोबल कॉज, और वही हमको यहाँ तक लाए हैं ये इवेंट ऑर्गेनाइज करने के लिए. And we have received this approval letter from the department in Navi Mumbai. So you can have a look at this letter. And based on that, we had progressed till here. Right. So talking about cause, कितना important है कि इस तरह के cause को आगे बढ़ाया जाए, लोगों तक पहुंचाया जाए, और जो दूसरे भी celebrities हैं इस cause को support करें ताकि और लोगों तक बात पहुंचे. Yes. Actually, हमने डिफरेंट सोशल मीडियाज पे इसको बहुत पब्लिसाइज भी किए हैं आफ्टर अप्रूवल फ्रॉम द सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट. उनसे अप्रूवल लेके दौलत भी खान का बाइट भी उन्होंने अप्रूव किया था, उसके बाद उन्होंने उसको पोस्ट किया था. एंड वी हैड रिक्वेस्टेड अदर सेलिब्रिटीज ऑल्सो टू जॉइन अस एंड मोटिवेट अस एंड हेल्प अस इन दिस नोबल कॉज. हमने जो लिया है टू सेट अप अ रिहेबिलिटेशन सेंटर इन मुंबई जो अभी तक नहीं है कहीं भी. सो वी आर होपिंग लॉट ऑफ सेलिब्रिटीज विल सपोर्ट अस एंड जॉइन अस फॉर दिस नोबल कॉज, एंड वी वुड बी वेरी हैप्पी इफ दे कम फॉरवर्ड एंड हेल्प एसिड विक्टिम्स, ट्रांसजेंडर्स एंड अदर हैंडीकैप पीपल थ्रू आर प्लेटफॉर्म. हाउ मेनी एसिड विक्टिम्स विल सी एट द इवेंट, लाइक हैव यू invited? Yes, we have invited, and the list will be finalized tomorrow. Right. Yeah, we will let you know. Sir, आप क्या कहना चाहेंगे इस initiative के बारे में? सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा आए हुए सभी मीडिया डेलीगेट्स का बहुत बहुत स्वागत है, और मैं ऐसे सभी सास फाउंडेशन 2018 से मैं जुड़ा हूँ. मेरा नाम कृष्णा है और मैं फैशन इंडस्ट्री में ऑलरेडी अपना एक नाम बना के बैठा हूँ. दौलत भी खान जब मुझे इस प्रोग्राम में मिली डिजाइनर के थ्रू, तभी से ये मेरी जर्नी स्टार्ट हुई है. और ये जो प्रोग्राम अब है आज के दिन का शो मस्ट गो ऑन, ये प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट और मेन बिहाइंड ऑफ द शो माई सेल्फ. और ये मैं 18, 19, 20 और 21, 22 ये कोविड से पहले और कोविड के बाद
और मैं इन लोगों के साथ जब जुड़ा हूँ एनजीओ में, तो मुझे एक नया एक्सपीरियंस देखने को मिला समाज के अंदर कि किस तरह की अंडर प्रिविलेज में लोग अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं। और मैं एक फैशन ग्लैमर और सोशल कॉमन सिविल उसमें काम कर रहा था, तो दोनों एक्सपीरियंस अलग थे। तो मुझे लगा कि इन लोगों को भी मेन स्ट्रीम में बड़े लोग लेके आना चाहते हैं, लेकिन अप्रोच एक राइट प्लेटफॉर्म होना चाहिए और एक अप्रोच का कॉन्सेप्ट अच्छा होना चाहिए। तो मेरे कॉन्टैक्ट काफ़ी जो मैंने लाइफ में 20 साल से कमाए हैं वो मैंने कम्युनिकेशन करके लास्ट मैंने इसमें रखे हैं। और अभी भी ये शो हम लोगों का मोटिव था कि शेल्टर होम बनाया जाए, तो शेल्टर होम बनेगा तो बड़ी से बड़ी कंपनी, बड़े से बड़ा डोनर आके उसमें पैसा देता है और इन लोगों की जो प्रॉब्लम है वो सारी सोल्व हो जाएगी। और ये नहीं कि 2 महीने 3 महीने 6 महीने बाद कोई ना कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाए। उस इस लीड को देखते हुए फिर मैंने सोचा कि हम फैशन और फिल्म इंडस्ट्री में बड़े से बड़े परफॉर्मेंस देखते हैं, सब चीज़ देखते हैं, तो ये जो लोग हैं अंडर प्रिविलेज के लोग, तो 5 कैटेगरीज में इन लोगों की लाइफ निराशाजनक है या कुछ ऐसा, लेकिन इनके इनके दिल में भी एंटरटेनमेंट है, फैशन है, फन है, फन और ये सब चीज़ें, तो क्यों ना जो लोग अपना पैशन और अपना टैलेंट गा सकता है, डांस कर सकता है या एक्ट कर सकता है, उसको प्रोफेशनल तरीके से प्रोफेशनल स्टेज पे रखा जाए, ये आइडिया था। और लाइफ जो है शो का नाम मैंने इसलिए रखा कि शो मस्ट गो होम, जिंदगी रुकने का नाम नहीं है, जिंदगी चलती रहती है। तो इस वजह से इन सबको ये शो मस्ट गो होम का जो थीम है बहुत कैरी कर रहा है। और हम फिर इसके साथ ही 8 तारीख जो है महिला दिवस है, तो महिला और महिलाएं हैं ज़्यादा हमारे यहाँ, पुरुष भी हैं लेकिन महिलाओं की संख्या ज़्यादा है, महिलाओं को हम बहुत आगे बढ़ाना चाहते हैं। महिलाओं ने पावर टू एम्पावर भी किया है, तो मुझे लगा जो ऊपर के लोग हैं उन लोगों को अवार्ड किया जाए, उन लोगों ने भी अपनी लाइफ में काफ़ी एक्सेलेंस काम करके समाज में सर्विस दी है। तो यहाँ पर मैंने इसमें प्लस अवार्ड कर दिया, डांसिंग सिंगिंग हिडन टैलेंट शोकेस, ये छुपा हुआ टैलेंट है और इस छुपे हुए टैलेंट को हमने प्रोफेशनल लोगों के सामने रखना है प्लस अवार्ड नाइट के लिए। तो अवार्ड नाइट में भी कैटेगरी रखी गई कि महिलाओं के लिए जो महिला जितने भी हैं वो लोग फिल्म के लोग, फिल्म में डायरेक्टर हैं, डांस डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, स्क्रिप्ट राइटर हैं, प्रोड्यूसर हैं, उन सबको मैंने अप्रोच किया। कुछ लोगों ने हमें कन्फर्मेशन दे दिया है, जिसमें से पहला नीलानी साहब जो हैं प्रोड्यूसर और अपने फॉर्मर सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष रहे हैं, वो इसमें सपोर्ट करने आ रहे हैं इन सभी इस कार्य को। और साथ ही मेहुल कुमार जी, उन्होंने भी कन्फर्मेशन दिया, और रूमी जाफरी साहब भी कन्फर्मेशन कर रहे हैं। वुमेन के अंदर मंजू लोधा जी जो हैं लोधा फाउंडेशन के प्रेजिडेंट, वो आ रही हैं। वंदना शाह जी हैं और जागृति लखानी जो ब्राइट योगेश लखानी जी की वाइफ है, वो भी समाज में अच्छा कार्य कर रही हैं। तो ये यहाँ तक मैं आपके सामने लेके आया हूँ। और मीडिया ही एक ऐसा माध्यम है, मीडिया बहुत बड़ा पिलर है जिसको बहुत आगे स्प्रेड कर सकता है मैसेज, उस स्प्रेड करने से ही हमारा ऑब्जेक्ट भी पूरा होगा। और साथ में हमारे यहाँ आज 4 लोग हैं जो एसिड विक्टिम है और ब्लाइंड है, वो लोग भी अपनी पर्सनल जो एक्सपीरियंस है यहाँ रखना चाहेंगे। इसके साथ ही मैं अपना अपने वक्तव्य को रखूँगा, लेकिन साथ में एक और बात कहना चाहूँगा कि यहाँ पर हमारा ये सारा कल्चर प्रोग्राम है, कल्चर प्रोग्राम के लिए हमारे यहाँ पर और सेलिब्रिटी भी जो अभी कंफर्म हो रहे हैं वो लिस्ट भी आएगी। तो मुझे लगता है कि ग्लैमर प्लस अंडर प्लेज का एक प्लेटफॉर्म होकर आपने इसको स्प्रेड करना है, आपकी सबसे ज़्यादा प्यार की सपोर्ट की ज़रूरत है। थैंक यू सर। One thing here, yes. I want to thank Rosalie ma'am also, because this is her place and she was kind enough to sponsor the costumes for our handicapped people, and kind enough to give her studio also for this press conference. I would like to thank you, ma'am. Yeah, ma'am, aapne ji Zakira apne bare mein thoda bolo and then apne organize. Hello, okay. मीडिया को सबको मैं थैंक यू बोलना चाहती हूँ कि आप लोग के ज़रिए ये पूरी दुनिया में ये चीज़ पता चलेगा कि एसिड क्या होता है और एसिड अटैक विक्टिम क्या होती है। तो मैं हूँ जाकिरा शेख, मुंबई मलाड्स की रहने वाली, और 2017 में मेरे ऊपर एसिड अटैक हुआ था, मेरे खुद के हस्बैंड ने किया था। रीज़न ये था कि 10 साल तक हम दोनों हस्बैंड वाइफ का मतलब जैसे तैसे करके चल रहा था, लास्ट में मेरा रीज़न था कि अब मुझे डिवोर्स लेके नहीं रहना उसके साथ।
लड़ाई झगड़ा मारपीट, तो 10 साल के बाद मुझे ऐसा लगा कि नहीं अब मुझे नहीं रहना चाहिए, क्यों तो लाइफ इसके साथ नहीं है अब ठीक। तो उस वजह से उसका ईगो इतना हट के एक लेडीज़ होके मुझे बोल रही है कि मुझे डिवोर्स चाहिए। तो लेडीज़ क्यों बोल रही है, ये सब तो हम लोग के अंदर होना चाहिए ना, आदमी जो चीज़ कर सकता है वो लेडीज़ नहीं कर सकती है। तो उसका ईगो इतना हट हुआ कि बस उसी रात उन्हें एसिड का इंतज़ाम किया और मेरे ऊपर एसिड अटैक किया, बट कुछ नहीं, जो किया उन्हें मुझे और पावरफुल बना के करके गया कि आज मैं लोगों के सामने फेस कर रही हूँ। और वो सोच, उसकी सोच ये थी कि ये इसके ऊपर एसिड अटैक करूँगा तो शायद ये रोएगी, चार दीवार के अंदर रहेगी, लोगों से मिलना जुलना नहीं करेगी, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। क्यों तो वो उसकी सोच थी और मेरी सोच कुछ और थी कि मुझे कुछ करना है और लाइफ में आगे बढ़ना है। और मतलब जब ये मैंने दो तरह की ज़िंदगी जिया है, जैसे पहले मैंने जिया तो वो चीज़ मुझे कुछ नहीं समझ में आया, पर ये ज़िंदगी जीने के बाद मुझे पूरी दुनिया पता चल रही कि दुनिया में क्या क्या हो रहा है। क्योंकि तो पहले तो हम कुछ भी नहीं चीज़ सोचते थे ना, कभी देखते थे सोशल मीडिया वगैरह पे, कहीं पे भी कुछ इतना ज़्यादा नहीं। पर अब मुझे जब मैंने एनजीओ के साथ जुड़ी और अपने एनजीओ में देखने लगी, फिर पता चलने लगा कहाँ कौन सी लड़कियों के साथ क्या क्या हो रहा है, किधर किसके साथ क्या क्या हो रहा है, तो ये चीज़ की नॉलेज मुझे बहुत ज़्यादा मिली। और ये एनजीओ में काम करने का भी एक मज़ा में है लग गया कि लोगों की हेल्प करना, लोगों के साथ बैठना उठना, लोगों के साथ अच्छे अच्छे लोगों के साथ अपनी दिल की बात रखना। फेस मायने नहीं होता है, इंसान का दिल मायने होता है। जिस तरीके से लोग हम लोगों को देख के बोलते हैं अरे बाप रे ये भगवान ये कैसा ये, मतलब ऐसे ऐसे वर्ड यूज़ करते कि हम लोगों को बुरा लगता है, पर हम फिर भी उसको अनदेखा करते कि नहीं हमें वो चीज़ नहीं करना है, हमें अपनी हम एक को देख के अपनी लाइफ कुछ बंद नहीं कर सकते, हमें आगे बढ़ना है। हम इतनी इतनी सी बातें देख के जीने लगे तो फिर हमारी ज़िंदगी वहीं रुक जाएगी, फिर भी हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश करते रहते। और मैंने तो 2019 में मेकअप आर्टिस्ट का कोर्स किया और फिर मैंने अपना काम भी स्टार्ट किया, घर से ही मैं ऑर्डर वगैरह लेती हूँ, अपना काम करती हूँ और लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करती हूँ। पर बट ये आता है कि जब मुझे ऑर्डर मिलते हैं ना तो लोग मेरे फेस को देख के मेरा ऑर्डर कैंसिल कर देते हैं, मुझे काम देना बंद कर देते। क्योंकि मैंने कोशिश तो बहुत अच्छी की हूँ, आप मेरे पेज पे भी देखो, वो ज़ाकरा शेख एसिड अटैक सर्वाइवर मेरा खुद का एक पेज है, उसमें अच्छे खासे 21-22 हज़ार फॉलोवर्स है, पर मुझे काम मिलता है, पर ऑर्डर देने के टाइम पे फेस मायने कर देते हैं कि मतलब आप नहीं कर सकते ये चीज़, तो ये कब तक चलेगा ऐसा। और हम मैं चाहती हूँ कि एसिड विक्टिम को सरकार की तरफ से कोई जॉब वगैरह हो, कि कब तक हम ऐसी इधर उधर के चक्कर में रहेंगे, हमारा खुद का एक सेंटर हो, उसमें सारी लड़कियों के इलाज हो, उसमें लड़कियां पढ़ने वाली हो, और जैसे जिसका जिसका जहां जहां से लड़कियां आती इलाज करती है, किसी की फैमिली एक्सेप्ट नहीं करती, किसी के घर वाले एक्सेप्ट नहीं करते, किसी का तो कोई भी नहीं रहता। तो हम चाहते कि हमारा एक छोटा सा सेंटर हो, उसमें सारी लड़कियों रह भी सके, उनका एक इलाज भी हो सके, तो वो चीज़ के लिए हम लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं कि बस ऐसा कुछ हो जाए तो बहुत अच्छा होगा। 2004 में मेरे साथ एसिड अटैक हुआ। एसिड अटैक के कारण मैं एक्चुअली कोई है नहीं मेरे फिर से आगे, फिर से मैं अकेला लड़की हूँ, मैंने तुम समझ लिए, एक छोटा सा भाई है। और एसिड के कारण मेरे पूरा आँखें चले गया, पूरा शरीर जले गया, आप लोग खुद ही देख सकते हो मेरा कंडीशन कैसी है, आप लोग खुद देखिए। इस चेहरे के ऊपर 30 सर्जरी हुआ, अभी भी मैं ठीक नहीं हूँ, मतलब 30 सर्जरी के बाद भी मतलब ठीक नहीं हूँ। तो मेरे कहने का मतलब ये है, हर सर्जरी में हर एसिड बिटिंग को 2.5 से 3 लाख रुपया खर्चा होता है, और हमारा सरकार जो है कॉम्पनसेशन 3 लाख 4 लाख 5 लाख देता है, उससे हमारा गुजारा बसारा नहीं होता। कोई लड़की कर्जा हो जाता है, बिटिंग मर जाता है, नहीं तो कोई जरता है उनको फ़ायदा उठा लेता है, कुछ ना कुछ बात समाज के अंदर होता है। समाज में अगर ऐसा हो गया मुंह ढक के भी चलूँ तो समाज को प्रॉब्लम है, सोसाइटी को प्रॉब्लम है, क्यों इसलिए प्रॉब्लम है, मुंह ढक के लड़की क्यों चल रहा है, किसी ने प्यार हो गया होगा, एक तरफ धड़का हुआ ही होगा, तेजाब एसिड अटैक डाल दिया होगा। अरे प्यार नहीं होगा, उसके अंदर क्या बीत रहा है, उस बिटियन को लड़का हो लड़की हो उसके अंदर का तो जानो। मेरे कारण यही था, एक लड़की ने मेरे ऊपर आशा और ईशा सुंदरता देख के जलस के कारण मेरे ऑफिस की एक लड़की ने मेरे ऊपर एसिड अटैक किया। 2004 का ये घटना है। सर्जरी इतना हो गया, फिर मैं इधर उधर तलाश करी, तलाश करने के बाद समाज में बहुत सारा बातें सुना, समाज ने भेदभाव रखा,
बहुत प्रफुल्लित हुआ कि अनाथ लड़की हूँ, आगे पीछे मेरा कोई है ही नहीं, किराए का मकान बहुत समस्या है, तो हम सोच रहे कोई शेल्टर मिल जाए हमें रहने के लिए। सलाह धन्यवाद करते इस कल्चर प्रोग्राम के, लाख लाख धन्यवाद कर देना चाहती हूँ और न्यूज मीडिया को सही बोला जाएगा, धन्यवाद करना चाहती हूँ हमारे समाज में हमारी बात को, हमारी आवाज़ को समाज के अंदर पहुँचाने के लिए और हमें आगे तक पहुँचाने के लिए आप लोग एक माध्यम है और आप लोग हमें आगे पहुँचाने के लिए, उसके लिए आपको तहे दिल से मैं शुक्रिया थैंक यू कहना चाहती हूँ। तो हर चीज़ के लिए हमें भागना दौड़ बनना होता है। उस लड़की ने तो ऐसे डाल दिया, उनके साझा 10 साल हो गया, मगर जिम्मेदारी तो मेरा किसी ने नहीं लिया, खर्चा भी इतनी हो गई 30 लाख रुपए, इतनी मतलब काफ़ी 7 लाख रुपए अभी तक मतलब खर्चा हुआ अपने पर, सरकार 2-3 लाख रुपए देता है उससे हमारा गुजारा बसारा नहीं होता है। हम इन दिनों में कुछ दिन पहले बहुत सारे एनजीओ से मिले, बहुत मीडिया ने बोला, मतलब बहुत कुछ लोगों ने अदा किया, अदा निभाया नहीं, बहुत एनजीओ ने हमसे बोला मिला अदा किया पैसा फंड आया, हमें फंड नहीं दिया, पैसा नहीं दिया, ऊपर से बोले उनको अनाथ हूँ मेरे लिए लड़ने के लिए कोई है नहीं, अकेला समझ के अंधी लड़की समझ के मेरा फायदा उठा। फिर इन बीच में जब ठोकर का सड़क पर पड़े थे तो हमें साहस फाउंडेशन दौलत जी खान जो मैम है जिस प्रोग्राम में हम है, तो साहस फाउंडेशन दौलत जी मैम है, ये हमें सोशल मीडिया के थ्रू मिला, ये मैडम से हमने कॉन्टेक्ट किया, बात किया, मैम को बताया हमें कोई शेल्टर होम, हमें कोई घर, हमें कुछ रहने के लिए कोई जगह कुछ ऐसा मिल जाए, हमारा कोई आगे पीछे है ही नहीं। मैम ने बोला हम तो इधर रहते हैं तो हमारे पास कोई शेल्टर होम अभी है ही नहीं है, हमारे पास इतने मतलब फंड नहीं है, इतना वो नहीं है, तो हम आपके लिए कुछ करेंगी। तो मैम हमारी आलास मेडिसिन सब कुछ साहस फाउंडेशन की टीम को भी और साहस फाउंडेशन को भी, दौलत जी मैम को भी, कृष्णा भैया को भी और ये मैम को भी धन्यवाद देना चाहती हूँ दिल से। इनके बहुत बड़े सपोर्ट है मेरे ऊपर, ये लोगों ने मेरे बहुत मेडिसिन दवाई अब पहले नहीं हुआ, अब हमें इस एनजीओ के थ्रू मदद हो रहा है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ हमारे जो प्रोग्राम है 8 मार्च को महिला दिवस वाला दिन प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम में जो भी महाराष्ट्र की सरकार सब लोग जो भी इसमें बढ़ चढ़ के आ रहे हैं और हमारी विक्टिम के लिए मदद कर रहे हैं उसके लिए मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ। हमारी आंखें नहीं है और किसी की आंखें हैं, तो हर लोग के अंदर कोई ना कोई टैलेंट छुपा होता है। फिल्म स्टार आएगा बड़े स्टार का तो हर कोई टिकट लेके महंगा भी चले जाएंगे, हम स्टार नहीं है, हम लोग लाचार बेबस है, हमें कोई देखने नहीं आया, तो जो छुपा हुआ टैलेंट हम चाहते हैं इस कल्चर प्रोग्राम में छुपा हुआ टैलेंट को हम आगे लाएं, आगे समाज में रखें और देखें हमारे अंदर भी कोई टैलेंट है, हम हारे हुए नहीं, हम जीते ना चाहते और आगे बढ़ना चाहते हैं। कि कोई किसी ने यह बात बोला था बेटा जिंदगी में हिम्मत मत हारना, तो हिम्मत नहीं हारा, हिम्मत हमारी आप लोग हैं जो हमारे आगे बात को रख रहे हैं, तो इसीलिए मैं सारे टीम को और आप लोगों को 8 मार्च को प्रोग्राम में आप लोग आइए और इस एनजीओ को साहस फाउंडेशन दौलत जी की एनजीओ को और हमारी एक सेंटर के लिए कि हर बिटिंग के पास घर द्वार नहीं है, होता है तो उनको इलाज कराने के बाद कहाँ जाए, इन्फेक्शन हो जाता है, कहाँ रहे, एसी की जरूरत होता है कि बहुत गर्मी लगता है, बहुत तकलीफ होता है, इचिंग होता है शरीर में, तो बहुत तकलीफ के साथ मुझे बोलने में भी अच्छा नहीं लग रहा है। मैं ये चाहती हूँ हमारी शेल्टर होम बने और हर बिटिंग के इलाज हो तो वहाँ रह पाए, वहाँ उनके इलाज मेडिसिन उस सेंटर में रह पाए, हो जाए तो प्लीज़ मैं अपने दिल से तहे दिल से कह रही हूँ आप लोग आगे आइए इस शेल्टर होम के लिए, साहस फाउंडेशन को मदद करिए और मदद के लिए आगे आइए और हम चाहते हैं हम आपका मदद से शेल्टर होम बन सकता है और हम लोग आगे पहुँच सकता है, तो आपको एक छोटा सा मदद हमें चाहिए शेल्टर होम के लिए, साहस फाउंडेशन को कॉन्टेक्ट करिए और मदद करिए, उसके लिए मैं अपना दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ और दिल से महिला दिवस वाला दिन जो प्रोग्राम है इनको भी मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ। इस प्रोग्राम में सब आए और अपना अपना टैलेंट को आगे दिखाए और आए और आप मीडिया को भी और हर सबको मतलब धन्यवाद देना चाहते हैं दिल से आप लोगों को, थैंक यू। 15 दिन पहले जब मैं डिजाइनर गोली मिडिलटन से मिला तो वो मेरी मुंह बोली बहन है और ये कॉन्सेप्ट के लिए जब डिस्कस किया था तो उन्होंने वेलकम किया कि ये इतना अच्छा कोच है और इस कोच के लिए हमारी जो 5 कैटेगरीज हैं कैंसर पेशेंट, ब्लाइंड, ट्रांसजेंडर और ऐसे विक्टिम, इन सब के कॉस्ट्यूम और उन्होंने रेडी टू ऑर्डर करके कस्टमाइज करके बनाए और उनकी पूरी टीम और पूरी डीप और उनका पूरा जो नेटवर्क है सेलिब्रिटी का वो सब इस खोज में सपोर्ट कर रहा है
उनके लिए बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा मैं। और अब आपके सामने नेक्स्ट डिजाइन रोजली उनकी टीम लोग इनके साथ आएंगे और एड्रेस करेंगे। आप लोग, हम संध्या जायसवाल है, मैं एक एसिड अटैक सर्वाइवर हूँ। मेरे पे अटैक मेरे पति ने ही किया था। मेरे तीन बच्चे हैं, वो आए दिन नशा करके, जो ऑटो चलाते हैं ड्राइवर हैं, आए दिन नशा करके मेरे साथ मारपीट करते थे। तो मैं इससे परेशान होकर मायके चली आई। दो साल मायके रह गई तो उन्होंने बोला मुझे डिवोर्स चाहिए। तो मेरे मम्मी ने बोला कि अगर तुम डिवोर्स दोगे तो बच्चे कहाँ जाएंगे। तो कह रहा कि तो फिर मेरे साथ जाने दो। तो मैं भी बोली नहीं, तुम सुधर जाओ। फिर कहा कि नहीं, अगर तुम, मैं तो वैसा रहूँगा, भेजना है भेजो, तो नहीं तो मैं दूसरी शादी करूँगा। तो मम्मी ने कहा अगर तुम दूसरी शादी करोगे तो क्या मेरी बेटी बैठी रहेगी। कह रहा ऐसा कर दूँगा, देखें इसे कौन पूछता है। तो मेरे मायके में आके और ऐसे डाला। फिर मैं, मेरे पास कोई नहीं था, मेरे माँ बाप हैं, मैं माँ बाप की अकेली लड़की हूँ, बहुत गरीब फैमिली से हूँ। फिर मेरे माँ बाप ने अपना किसी तरह घर वगैरह बेच के और मेरी, मेरा इलाज कराया। फिर भी हम रेंट पे रहने लगे। मैं बहुत परेशान थी, मेरे पास खाने का, मेरे बच्चे को पढ़ाने का कुछ नहीं था। फिर ये अन्नू मुखर्जी हैं, इनसे मेरी बात हुई। तो इन्होंने मुझे दौलत दीदी से बात कराया। तब से दौलत दीदी मुझे बहुत सपोर्ट करती जी। ऐसी टटाई साहस सर्वाइवर साहस फाउंडेशन मेरा पूरा खर्च उठाता है, नहीं तो आज हम पता नहीं कहाँ होते, कुछ नहीं कह सकते। मैम आप क्या कहना चाहेंगे? मेरा नाम अनुपमा कुमारी है और मैं, मेरे ऊपर एक मेरे पड़ोसी ने इत्तेजाब डाल दिया रात में खिड़की से। फिर मैंने मेरे केस में एक दिन की, 6 महीने बाद एक दिन की जेल हुई और ठीक 22 साल बाद एक दिन की सजा हुई उसकी। तो इस सर, मतलब कानून ऐसा हमारे देश का है कि सरकार से हम लोग को मतलब ना ही कानून मिलता है और ना ही इलाज मिलती है। हम लोग सर्जरी करा के डॉक्टर हॉस्पिटल के बाहर छोड़ देते हैं। हम लोग रोड पे रहते हैं, होटल से खाने खाते हैं, रोड पे सोए रहते हैं, गर्मी में मरते हैं। ना ही हम लोग को कोई मतलब पैसे है कि हम लोग अच्छे जगह ले ले, कमरे ले ले या होटल में रहे। फिर मैंने साहस फाउंडेशन दौलत मैम के साथ जुड़ी, तो अभी मेरे दौलत मैम खर्चे देती हैं थोड़ी बहुत, उससे मेरे काम चल जाते हैं। और मैं साहस फाउंडेशन को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि हम वालों को मतलब हेल्प करें। और सरकार से मैं ये कहूँगी कि हम लोग सर्वाइवर के लिए एक अच्छा कानून बनाए कि कम से कम हमारी ज़िंदगी तो खराब हो गया, साथ में उसकी भी मतलब लाइफ हो कि सारे जिंदगी भर वो जेल में रहे। और हम लोग के लिए साहस फाउंडेशन मतलब है संस्था को एक हम लोग के से होम सेंटर खोलने के लिए हेल्प करे आगे। और हम लोग उसमें सेंटर में रहे, अपनी दवाई इलाज कराए, वहाँ हम लोग को कोई हेल्प मिले, बस मैं इतना ही करना चाहती हूँ सरकार से। थैंक यू। यहाँ बैठे होना ही नहीं चाहिए। रेप से भी ज़्यादा खराब चीज़ है, बिकॉज रेप को फिर भी इंसान आगे चल के वापस अपनी ज़िंदगी नॉर्मल जी सकता है, पर इनके लिए बहुत तकलीफ है। आई थिंक जो एसिड अटैक करता है वो उसकी सज़ा रेप से भी ज़्यादा मर्डर के हिसाब से होनी चाहिए। तो दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन, जो भी ऐसा काम करें वो ज़िंदगी भर जेल में रहे, ये तो बहुत ज़रूरी है। एंड देन रोजलिन हमारी एकदम भाभी ने हमें बताया कि भाई ऐसा काम करने जा रहे हैं कि इनके लिए कुछ बहुत ही सुंदर एक जगह मिल जाएगी जहाँ ये रह पाएंगे, अपना टैलेंट दिखा पाएंगे। आपको समझना पड़ेगा ये बहुत ही खूबसूरत सुंदर लड़कियाँ हैं जिनके ऊपर ये होता है। जब वो किसी आदमी को नकारती हैं, बोलती नहीं तेरे से शादी नहीं करूँगी, तब जाके मोस्टली ऐसे काम होते हैं। तो जस्ट इमेजिन हाउ अ ब्यूटीफुल गर्ल, जब वो चेंज हो जाएगी तो व्हाट हैपेंस। एक पिक्चर भी बनी थी इस पर। तो आई थिंक बहुत ज़रूरी है कि हम ये ऐसा चीज़ ना हो, और अब जो हो चुकी है इनके साथ तो इनको भी अपनी ज़िंदगी जीने का हक है। इनमें भी वो टैलेंट है, वो दिखाना चाहती हैं अपना टैलेंट। एंड हम सब का फ़र्ज़ बनता है इन्हें सपोर्ट करें, इनका साहस बढ़ाएं और एक ऐसा घर बना दें जहाँ ये आराम से अपना रह सकते हैं, सब लोग आपस में रह सकते हैं और एक ब्यूटीफुल होगा। आई थिंक थैंक यू रोजलिन, एंड आपको भी थैंक यू निकल जी, लौरत जी, जो भी ये काम कर रहे हैं, आप सबको हमारी तरफ से जो भी सहायता हो सकती है हम ज़रूर करेंगे। 8 तारीख को आपका अवार्ड फंक्शन बहुत ही बढ़िया हो, ये सब लोग के लिए जो भी हो सकता है। क्योंशा भी, राजन, शिल्पा, आई थिंक वी ऑल देयर। हमेशा सबको होना चाहिए। आई थिंक कुछ ट्राई कर रहे हैं कुछ क्राउड फंडिंग करने के लिए इसके लिए, तो आई थिंक इसके लिए सब लोग डेफिनेटली रेडी होंगे क्राउड फंडिंग करने के लिए और एक बहुत ही बेहतरीन घर इनके लिए बनेगा। आई थिंक अगर गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व हो गई है तो ऑब्वियसली जगह भी मिल जाएगी जहाँ ये घर बनना चाहिए। मैं यही कहना चाहूँगा कि भाई ये जो लोग हैं, लोग हमारे साथ जो बैठे हैं, हमारी बहनें, इनके साथ जो हुआ है वो एक ऐसा, क्या कहते हैं,
बहुत इतना घिनौना अपराध है कि जिसकी कोई माफी यहाँ तो क्या ऊपर कहीं किस दुनिया के कहीं यूनिवर्स में नहीं है, और इनकी सहायता करना हम सबका फर्ज है, हम सबका धर्म होता है कि हम इनकी मदद करें, ये हमारी बहनें और इनकी ज़िंदगी अच्छी हो। अगर इनको अच्छा घर मिल रहा है, अगर अच्छा घर बांध रही है साहस फाउंडेशन को, मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ और इनका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ। आए कि कौन सोचता है आज के ज़माने में, बहुत कम लोग हैं जो दूसरों के बारे में सोचते हैं, और ख़ास तौर से ऐसे लोगों के साथ जिनके साथ कुछ हादसा हुआ है। तो मैं साहस फाउंडेशन का बहुत शुक्रगुजार हूँ, और जो लोग इन्वॉल्व हैं, निखत जी हैं, रोजलिन हैं, और मैं अपनी तरफ से तो मैं हमेशा तैयार हूँ, मेरी जो भी मदद, जैसी भी हम लोगों की मदद, सारे आर्टिस्टों की, हम यहाँ आर्टिस्ट खड़े वही नहीं, आप इंडस्ट्री में किसी भी आर्टिस्ट के पास जाएंगे, चाहे आप शाहरुख खान के पास जाएंगे, आप सलमान खान के पास जाएंगे, या गवर्नमेंट में मिनिस्ट्री में किसी के पास जाएंगे, कोई मदद करने के लिए ना नहीं कर सकता है। ये एक ऐसा कार्य है, तो मैं आप सबसे भी गुजारिश करूंगा, आप लोग हमारे चौथे स्तंभ हैं, आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा इस बात को फैलाएं, ताकि बाहर से भी एक एक मोहब्बत जागे और लोग आके हमारे साथ जुड़े इस साहस फाउंडेशन में। इतना ही कहना चाहूँगा। मैं तो यही कहूँगा कि हम सब अब एक फैमिली की तरह हैं, और ये आप ही का कर्तव्य बनता है हम ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। हमारा सिर्फ यही है कि इनके लिए कुछ कर दें, जितना जी जान से हम तो लगे भी हैं। आपका साथ मिला, बाकी लोगों का मिला, तो काम जल्दी हो जाएगा। आप क्या कहना चाहेंगे साहस फाउंडेशन के साथ जो इनिशिएटिव और एसोसिएशन के बारे में, अगर कुछ बताया? मुझे जब इन्होंने निखत जी ने बोला, ओके के जी ने बोला, जो भाई ने बोले, सो मेरे लिए बहुत बहुत गर्व की और बहुत खुशी की बात है। हम सब तो ऐसे जनरल काम करते ही हैं, हम सबको पैसे चाहिए, फेम चाहिए, एवरीथिंग वी डू, बट मेरा पहले से ही बचपन से ही ये रहा है कि मैं दूसरों की मदद कैसे करूँ। तो जब इन्होंने मुझे पूछा तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी कि मैं इनके लिए कुछ कर सकूँ। सो जो मेरा टैलेंट है, जो मेरा काम है, सो मुझे याद है जब सब बच्चे आए थे जो ब्लाइंड हैं और जो हैंडीकैप और जो विक्टम है, ऐसे विक्टम है, दे वर सो एक्साइटेड, सो हैप्पी। सो उनकी ख्वाहिशें इतनी थी, एंड दे वर लाइक कि मैम आप मेरे लिए ये बनाइए, मैम मुझे गाउन पहनना है, किसी को ड्रेस पहनना है, किसी को साड़ी पहननी है। मुझे इतना अच्छा लगा, इतनी खुशी हुई, मैंने कहा इनकी इतनी ख्वाहिशें हैं और कितना चाहते हैं ज़िंदगी में, हर इंसान की होती है, बट इनकी ख्वाहिशें जो हैं वो लोगों तक पहुंचती नहीं हैं, लोग कोई आगे नहीं आते जो इनके लिए कुछ करना चाहे। मुझे इतना अच्छा लगा कि खुदा ने मुझे ये मौका दिया इनके ज़रिए, निखत जी के ज़रिए, केके के ज़रिए, कि मैं इनके लिए कुछ कर सकूँ। ये बहुत बड़ी बात नहीं है, बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि मैंने उनको बोला कि मैं आप फिक्र मत करो, मैं आपके लिए बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छी डिज़ाइंस करूँगी। और कुछ तो थे जो ज्वेलरी भी पूछ रहे थे, हम कैसी ज्वेलरीज पहनेंगे, कैसे शूज़ पहनेंगे। सो मैंने बोला प्लीज़ आप लोग बिल्कुल स्ट्रेस मत लो, आप लोग जब शो होगा और जब आप लोग कल्चरल इवेंट जब करने आएंगे, यू लुक वेरी, आप हो खूबसूरत और खूबसूरत लगेंगे, एंड दे वर वेरी हैप्पी। तो मेरे लिए बहुत अच्छी और गर्व की बात है कि मैं अपने काम के जरिए इनके लिए कुछ कर सकी। तो मैं रियली बहुत खुशनसीब समझती हूँ अपने आप को, और आगे भी जैसे भी कुछ भी काम होगा हम डेफिनेटली करेंगे। जैसे भाई ने बोला, सर ने बोला, माय फ्रेंड इज आल्सो हियर, सो वी ऑलवेज देयर। ये सब यही चाहते हैं कि हम कुछ करें, और ये हमारे लिए साहस फाउंडेशन, दौलत जी, निखत जी, हमारे लिए जो हमें मिली है, हम डेफिनेटली इनके साथ जुड़े रहेंगे, और आगे भी जिस तरीके की ज़रूरत इनको होगी हम ज़रूर इनके लिए करेंगे। हमारी शिल्पा रायजा जो हमारी सीता बनी है, रावण ने भी ऐसा काम नहीं किया जो इनके साथ हुआ है। बहुत शिल्पा जी, मैं निखत जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, और साहस फाउंडेशन के लिए भी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इन लोगों की मदद करने के लिए आगे आए और ऐसा कुछ कल्चरल प्रोग्राम कर रहे हैं जिनमें इनको भी खुशी मिलेगी कि वो भी कहीं हैं, सोसाइटी में कहीं स्टैंड करते हैं। और रोजलिन जो मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं, उन्होंने भी उनके लिए कुछ मदद करी है, वो बहुत ही सराहनीय है। और हम सारे आर्टिस्ट और भी बहुत ऐसे हमारे साथ जुड़े हुए लोग हैं, मुझे लगता है कि हम थोड़ा सा भी कुछ कर पाए तो हमारे लिए बहुत खुशनसीबी है। और आप लोग यहाँ पर हैं और सबकी तकलीफ़ें सुनकर लगता है कि हमारे जीवन में तो थोड़े बहुत भी
छोटी छोटी चीज़ें भी होती हैं तो हम बड़े दुखी हो जाते हैं, लेकिन इनके जो गम है, इनके जो दुख हैं, उनके आगे हमारा कुछ भी नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में लगता है कि ये जो कार्य करते हैं, जो भी है, ये सब बहुत ही गलत है। और सच में उन लोगों को तो ताउम्र सज़ा मिलनी ही चाहिए। और मैं चाहती हूँ कि इनका घर बने, कि ये सब अच्छे से रहें। और बस दैट्स इट, साहस को साहस देना बहुत जरूरी है। साहस देना बहुत जरूरी है। थैंक यू।